अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आई होप आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और सर्दियाँ एंजॉय कर रहे होंगे। सर्दियाँ एंजॉय करने के साथ साथ सर्दियों में आपको पता है कि नज़ला ज़ुकाम खांसी वगैरह ये बहुत ज़्यादा हो जाता है और बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि बहुत प्रोलॉन्ग्ड हो जाता है। बहुत सारी हम मेडिसिन ले रहे होते हैं, एंटीबायोटिक्स वगैरह, और उसके बाद भी फ़र्क नहीं आ रहा होता। तो मैं आज आपके साथ एक ऐसा रेमेडी, एक ऐसा नुस्खा शेयर कर रही हूँ जो कि मैंने खुद आजमाया है, मैंने खुद टेस्ट किया है। और मुझे ये हुआ था कि मेरी खांसी बिल्कुल ठीक नहीं हो रही थी, बहुत प्रोलॉन्ग हो गई थी आफ्टर ऑल द मेडिसिन एंटीबायोटिक्स। उसके बाद भी मुझे फ़र्क नहीं आ रहा था। तब मैंने ये ट्राई किया था, मुझे किसी ने बताया था, और उसके बाद मुझे इतना फ़र्क आया कि ये आप यकीन करें, एक दफ़ा लेने के बाद मुझे मतलब बहुत ह्यूज डिफरेंस आई फेल्ट इन माई सेल्फ। तो इसलिए मैंने सोचा मैं आप सबसे शेयर करूँ एज अ सदका जारिया, कि अगर मुझे एक अच्छी चीज़ पता चली तो मैं लाजमी आप लोगों को बताऊँ। मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को बताऊँगी एग्जैक्ट आपने इसी रेसिपी इसी तरीके से ये बनाना है और इसे ज़रूर ज़रूर ट्राई करना है और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको इससे फ़र्क आया या नहीं। क्योंकि मैं जस्ट इसलिए शेयर कर रही हूँ कि ये एक सदका जारी है, तो अगर मुझे किसी चीज़ से फ़ायदा हुआ तो आपको भी हो जाए। तो चलें डायरेक्ट रेसिपी की तरफ चलते हैं। सबसे पहले जो हमें इंग्रेडिएंट चाहिए वो है ज़ीरा। मैं ले रही हूँ 3 टेबल स्पून ज़ीरा। ये देखिए, 1, 2 एंड 3, ये टेबल स्पून मैंने लिया है। एक ही आपने मेजरमेंट के लिए एक ही स्पून रखना है, क्योंकि अब मैं इसी से ही बाकी इंग्रेडिएंट्स भी मेजर। नेक्स्ट मैं इसमें डालने जा रही हूँ सौंफ, 3 टेबल स्पून। ये देखिए, 1, 2, 3। बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे मैंने स्टोव ऑन कर लिया। अब मैं इसे किसी भी फ्राई पैन में इसको ना बिल्कुल हल्का सा मैंने इसको जो है ना सौटे करना है, इतना कि आपको, मैं बिल्कुल वीडियो आगे नहीं करूँगी ताकि आपको एग्जैक्ट पता चले कि मैंने कितने टाइम इसको सौटे किया है। बिल्कुल हल्का सा, ये जलना बिल्कुल नहीं चाहिए। इतना देर इसको करना है कि जस्ट हल्की सी खुशबू आने लगी और ये थोड़ा सा भून जाए, बस सिर्फ हमें इतना इसको टाइम देना है। और वो भी मीडियम फ्लेम पे कीजिएगा कि ये जलें बिल्कुल भी ना। स्टर करते रहें दरमियान में ताकि ये जले ना बिल्कुल भी। हमने सिर्फ 1 से 2 मिनट जस्ट करना है। ये देखिए, इस तरह इसका कलर हो गया। जब आपको हल्की हल्की सी खुशबू आने लगे तो आप समझ जाएं कि ये डन है। बस फिर आप अपना स्टोव बंद कर दें और इसे ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ दें। नेक्स्ट अब आपने कोई भी ग्राइंडर ले लेना है और जो हमने ये सारा फ्राई किया था हल्का हल्का सा, इसको हमने इसमें ट्रांसफ़र करना है, क्योंकि हमने इसको ग्राइंड करना है। ये सारा मैं इसके अंदर डाल दूँगी। जी। और अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट इसमें जाएगा वो है अजवाइन। वो आपने लेनी है 2 टेबल स्पून। ये अजवाइन 2 टेबल स्पून, वो भी आपने इसके अंदर डाल लेनी है। याद रखिएगा कि अजवाइन को आपने इनके साथ भूनना नहीं है, ये सेपरेटली बग़ैर भुने इसी तरीके से ग्राइंड करते हुए इसके अंदर डाली जाएगी। ठीक है जी। अब मैं इसे ग्राइंड करती हूँ। ये इस तरह से
ग्राइंड हो जाए सही पाउडर फॉर्म में, ये देख लीजिए इस तरह से पाउडर फॉर्म में आ जाएगा। तो तब इसके अंदर हमने शामिल करना है लास्ट इंग्रेडिएंट, 1 टेबलस्पून हल्दी। हल्दी मैंने जो ली है, मैंने ओरिजिनल हल्दी ली है जो कि लकड़ी की फॉर्म में होती है, उसे खुद पीस लो या बाज़ार से पिसवा लें। कोशिश कीजिएगा आप भी ओरिजिनल हल्दी लें, असली हल्दी लें, उससे ज़्यादा जो है फ़र्क आता है, बहुत ज़्यादा। इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। अच्छे तरह से इसे मिक्स कर लें कि जो भी सारे इंग्रेडिएंट्स हैं वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अच्छा जी, अब इसे आपने लेना इस तरह है कि इतना, बिल्कुल ज़रा सा इतना, रात को सोते हुए पानी के साथ आपने इसे लेना है। और मुझे ज़रूर बताइएगा अपना रिजल्ट्स कि आपको इससे कितना फ़र्क आया, क्योंकि मेरे लिए तो ये एक मिरेकल टाइप